आप सुन रहे हैं रविन्ना टैगोर के द्वारा लिखी गई कृती गीतानजली गीतानजली बंगला भाषा में लिखी गई थी जिसका बाद में अंग्रेजी और हिंदी सहित और कई भाषाओं में अनुवाद किया गया गीतानजली शब्द गीत और अंजली को मिलाकर बना है जिसका अर्थ होता है गीतों का उपहार या काब, प्रकिर्ती, प्रेम, इस्वर के परती, निस्था और मानवता, मुल्यों के परती, शमर्पित भाव से संपर्ण है आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें पहला गीत है मेरा मस्तक अपनी चरम धूली तल में जुका दे, परभू मेरे समस्त अहंकारों को आखों के पानी में डुबा दे, अपने जूठे महत की रक्षा करते हुए मैं केबल अपनी लगुता दिखाता हुँ, अपने ही को घेर मैं घूमता घूमता पतिफल मरता हुँ, परभू मेरे समस्त अहंकार को आखों के पानी में डुबा दे, मात्र अपनी नीजी कार्जियों से ही मैं अपने को परचारित ना करू, तु अपनी इक्छा मेरे जीव के माध्यम से पूरी कर, मैं तुमसे चरम शांती की भीख मांगता हुँ, प्राणों में तेरी प्रमक्रांती हो, मुझे ओट देता मेरे हिर्दय कमल में तु खराड़ा, परभू मेरा समस्त अहंकार मेरे आखों के पानी में डुबो दे, दूसरी गीत है, मैं अनेक वाशना को प्रान पन से, मैं अनेक वाशनाओं को प्रान पन से चाहता हूँ, तूने मुझे उन्चे वन्चित रख बचा लिया, तेरी यह निश्ठूर दया मेरे जीवन के कनकन में ब्याप्त है, तूने आकास, प्रकास, देमन, प्रान बिना मांगे दिया है, प्रती दीन तू मु रहा भुलासा, कभी तेरे रहा पकरेसा, तेरी ओर लक्षित चलता हूँ, निश्ठूर तू मेरी आखों की ओठ हो जाता है, यह तेरी दया है, इस रहश को मैं जान गया, तू मुझे अपनाने के लिए ठुकराता है, मेरा जीवन परिपुर्ण करके, तू अपने योग बन अधूरी इक्चाओं के संकर से उबार कर, अगली गीत है, कितने ही अंजानोशे, कितने ही अंजानोशे तूने मेरा परिचे कराया है, कितने ही पड़ाये घरों में तूने मुझे निवास का अस्थान दिया है, बंदू, तू दुरस्थों को निकट और परिकियों को आत्म बनाता है, पुराना घर छोड़कर और परिचित घर में जाते हुए में चिंतित हो गया कि वहाँ ना जाने क्या होगा, या बात भी भूल गया कि उस नई जगा भी मेरे साथ, तू तो वही चिर परिचित होगा, बंदू, तू दुरस्थों को निकट और परिकियों को आत् जाता है, जीवन मरन, निखिल भुबन, जहां भी तू मुझे ले जाएगा, वहाँ जनम जनमानतरों से परिचित तेरा साथ तो रहेगा ही, तूससे परिचित होकर कोई अपरिचित नहीं, कहीं जाने की मनाही नहीं, कोई भै नहीं, तू सबके एकत्र रूप में जागरित है, मैं सदा तेरे दर्शन पाऊं, बंधू तू दूरस्तों को निकट, और पार्कियों को आत्मिये बनाता है, अगला गीत है, बिपत्तियों से रक्षा कर, यह मेरी प्राथना नहीं, मैं बिपत्तियों से भैबीत नहीं, अपने दुख से वैथित चित को चंतावना देने की भिक्षा नहीं मांगता मैं दुखो पर विजय पाऊं यदि सहायता ना जुटे तो भी मेरा बल ना तूटे संसार से हानी ही मिले केवल बंचना ही पाऊं तो भी तेरा मन उसे छती ना पाए तेरा त्रान कर यह मेरी प्रातना नहीं मेरी तैने की सक्ती बने रहे मेरा भार हलका करके मुझे संतावना ना दे यह भार वहन करके चलता रहूं सुख भरे छनों में नतमस तक मैं तेरा मुख पहचान पाऊं किन्तु दुख भरी रातों में जब सारी दुनिया मेरी वंचना करे तब भी मैं तेरे प्रती संकित ना हूँ। तेरा सांती में छन भड़ जाए। सब दिशाओं से आनंद मुर्त होकर जाग उठा। मेरा जीबन भी आनंद की सुथाशे ओत प्रोत हो गया। कल्यान के रश्षरोवड के असपर्श से मेरी चेतना हरसित हो कमल की तरह खिल उठी है। उसका सारा मधू तेरे चरंधर आकंठ पूर उठा। बंधन हीन उसा की उदेलाली मा निरव आलोक में मेरे प्राणों में जागोथी अलसाई आखों का आवडन दूर हो गया। अगली गीत है। अगली गीत है। अगली गीत है। आनन्द सागर में आज ज्वार आया है। कौन है जो पीछे से पुकार रहा है। भैकी याद कौन दिलाता है इस भैसे हम पड़िजित हैं। कौन से स्राप, कौन से ग्रह दोश ने हमी सुक्की मरुभुमी में मौन कर दिया है। पाल की डोडी कसकर पकरो और गाते गाती चले चलो। अनन्द सागर में आज ज्वार आया है। अगली गीत है। आज तो तेरी सोने की थाली अपने दुख की अश्रुधारा से सजाओंगा जन्नी। आज मैं तेरे कंट के लिए मुक्ता माल गूथूंगा। तेरे चर्णों में चंद्र सुर्ज जटिल माला है और तेरे वक्ष पर मेरे आश्रुधों के अलंकार सोबित होंगे। धन और धान तेरी शंपदा है। उसका क्या करना है कह दो। मुझे देना है तो दे दे, लेना है तो ले ले, दुख तो मेरा अपना घर का धन है, सच्चे रत्न की पार्खी तू ही है, अपना परसाथ देकर तू मेरा दुख्रय करती है, तभी तो मैं गर्व से फूला नहीं समाता। अगली गीत है, हमने काउंस का गुच तयार किया है, हमने सेफाली की माला गूती है, नए धान की मंजरी से हमने पूजा की थाली सजाई है, हे सरत सुंदरी तुम अपने शुमेगों के रत पर बैठ कर आ, निर्मल नील पत से आ, धूले स्याममल परकास से, जगमागाते वन परबत पर से आ, सीतल सिसिर से जटिल भींगे, स्वेत कमलों का मुकुट पहन कर आ, उम्री हुई गंगा के टट पर घने एकांत कुझ में हमने मालती के फूलों का आसन बिछाया है, चरन तल में अपने मुख बिछाने राज हंस घूम रहे हैं, अपनी शुर्ण बीना के त पर मिर्दू मधूर जंकार छेर उसका गुंजन पलभर में संपुन हसी ठले सुर को छनिक आशु बुंद में बदल देगा, अपनी अलकों की कोड से रह रहकर कलकती पारश मनी को करणा में हाथों से मेरे मन में छुआ है, मेरी सम्मनो भावनाए स्वर्ण मई हो जाएगी, समस्त अंदिकार दिपती मान हो जाएगा, अगली गीत है, आज अमल धवल पाल पल, आज अमल धवल पाल पल, मन्द मदूर पवन ठकरा रहा है, नौका का ऐसा बहा मैंने कभी नहीं देखा है, कभी नहीं देखा, जाने कौन से सागर पार करती, किस सुदूर का धन, यह का बडोड कर लाती है, मुझे कुछ पता नहीं, मन लुट जाना चाहता है, सारी चाह, सारी प्राप्ती इसी तट पर छोड़ देना चाहता है, पीछे से जर जर जल जर रहा है, मेग गरगरा कर बुलाता है, छितराये बादलों की संधियों से फोट कर अरुन किरन मुखपर पर रही है, हे कर्णधार, तुम कौन हो, किसके हास रूदन की संपदा हो, मेरा मन बिर्वर्व में डोल रहा है कि आज कौन से सुरों में तुम अपनी यंत्रनी बांधोगे, कौन सा मंत्र गाओगे, अगली गीत है, मेरे आखों को चनले वाले तुम आए, मैंने तुम्हें जी भर देखा, हर सिंगार के किनारे किनारे, भड़े असंख फूलों, और तुसार भींगी घाश पर अरुन चरन धरते, मेरी आखों को चलते तुम आए, वन बन में प्रकास छाया का आचल फैला हुआ है, तेरे मुख की ओर निहार निहार ये बन फूल, मन ही मनना जाने क् आए हैं, यह तुम्हारा वरन करेंगे, अपना मुखा वडन हटा दो, यह हलका सा मेगो का घूंगट अपने कोमल हातों से उठा दो, वन देवी के द्वार द्वार गंभीर संक धनी सुनाई दे रही है, आकास वीना के तार तार पर तेरा स्वागत गान उठ रहा है, शोने के नुपुर कहां बज रहे हैं, लगता है मेरे ही हिर्दय में, सारे चिंतन में शर्व कर्मों में पाशान पिखलाती सूधा बर्शाते, मेरी आँखों को छलने तुम आए, अगली गीत है, जन्नी तेरे दया स्किंद चर्णों को, मैंने प्रभात काल की अरुन किर्णों मे देखा, तेरी मिर्टून जयी वानी नीरव आकास में चुपचाप उठती है, समस्त भुवन में तेरी मैं वन्ना करता हूं, जीवन की समस्त कार्जों को तेरी अस्तुती करता हूं, पावन भक्ती से तेरी पूजा धूप में मैं आज अपना तनमन धन सब अर्पित करता जन्नी तेरे दयार चरन प्रभाती किर्णों में मैंने देखे। अगली कीत है, जगत भर में यह उदारश्वर्ड आनन्द गीत गूंज रहा है, यह गीत मेरे हिर्दय तल में कब गहन नीदाद बनकर उम्रेगा, वायू जल आकास प्रकाशकों में कब पूरा प्यार करूं कब ये विविद साजों से मेरी हिर्दय सभा सजाएंगे, आंक खोलते ही मेरे प्राण कब आनन से पुलकाएंगे, कब जिस भी मार्ग से निकलूंगा, सबको सुखी संतोष्ट करूंगा, तु है, यह बात मेरे जीवन में कब सहज सत्त होगी, तु ही मेरे सब क्रिया कलाप में कब स्वता ध्वनित हो उठोगे, अगली गीत है, बादल पर बादल चागए, अंधेरा गिराया, ऐसे में मुझे अपने द्वार के पास अकेले क्यों बैठा दिया, तरह तरह के कामकाज से भरे दिनों में मैं विविद लोगों में फसा रहता हूं, आज तो मुझे बस तेरा ही आशरा है, ऐसे में मुझे अपने द्वार के पास अकेला क्यों बैठा दिया है, तुने यदि आज भी अपने दर्सन ना दिये, मेरी उपेक्षा कर दी, तो यह बरसात की बेला कैसे कटेगी, दूर तक अपलक द्रिष्टी बिचाए, मैं उदास बैठा हूं, मेरे मन हवा की साथ ब्याकुल हाहा कार करता भठक रहा है, मुझे द्वार के पास अकेले क्यों बैठा दिया है, अगली गीत है, प्रकास, अरे प्रकास कहां है, विरह की अगनी से उसे सुलगा ले, ना दीपक है, ना बाती का उजाला, यही भाग में लिखा था, इससे तो मिर् प्रकास कहां है, विर्षा का पानी जर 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 रहा है, बूझे उए दीपको विरा की लौसे जगाले, इस घोर रातरी में मैं अकेला यो सहसा किसके लिए अकुला रहा हूं, बड़सात का पानी जर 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 रहा है, बिजली कौंधकर छनभर को उजाला कर देती है, इससे मेरे नैनो में अंधेरा और घणा हो जाता है, ना जाने कहां बहुत दूर, गहन स्वरों में उठा व अड़े प्रकाश कहां है, अब विरा की अगनी से ही दीपक को जगाले, जगाले, प्रेमी जगाले, मेरे गरजते हैं, वायू संसन करती है, अब कहीं जाना नहीं हो सकेगा, निविर निशा कशोटी के पत्थर सी काली है, ऐसे रात में प्रान देकर प्रेम का दीपक सुल ज अपने दीपक को विरह की अगनी से बाल ले। अगली गीत है आसाड की संध्या घनी हो गई। दीवस का अबशान हुआ लगातार बरसात की जलधारा जर जर बरश रही है निर्जन कमरे के एक कोने में बैठा। जल कनों से भींगी हवा जोही के वन में क्या संध्य देने जार ही है आज हिर्दय में तरंग उठी है किन्तु मुझे किनारा नहीं मिलता। जल कनों से भींगे फूलों की सुगन्ने प्रानों को मत डाला है अंधेरी रात की सारे रिक्त पहर किन स्वरोशे भर पाऊंगा। कौन से धूल हुई कि मैं सब भूल कर अकुला उठा हूं। बंधन हीन वर्षा की जलधारा जरजर बरस रही है। गिलिगीत है हे मेरे प्रान सखा हे मेरे प्रान सखा हे बंधु आज बरसात की जरी लगी रात में तुम्हारा अविसार आकास निराश रो रहा मेरी आखों में निंद नहीं। हे प्रियतम द्वार खोले में तेरी ही बाट जोता हूं। बाहर कुछ दिखाई नहीं देता। तेरी रा कहां है। इसी सोच में में हूं। किस दूर के नदी तट पर, किस गहनवन कचार में, या किस दुरगम अंधिकार में, तू पार उतर रहा है, हे मेरे प्रान शखा, हे बंदू अगली गीत है, मैं जानता हूँ अनादी काल से, मैं जानता हूँ अनादी काल से, जाने कब जीवन प्रबा में, मुझे सैसा छोड़ कर तू चला गया है, हे प्रिये, तू घर में और पत में, मेरे लिए अशंख आनन्द छोड़ गया है, कितनी वार तू मेघों की ओट से, अरुन किर्णों में, मैंने तेरे चर्णों को असपर्ष किया, ललाट पर तेरे कर असपर्ष का आनन्द लिया, लोक लोक में काल काल में, ने ने रूपों में मैंने तुझे, अरुन का रूप अपनी आखों में संचित किया है, आज भी तेरे साथ बीते युग युगांत अगली गीत हैं, हे गुनी, तू क्यों कर गाता है, मैं आवाक होकर सुनता हूं, बस सुनता हूं, तेरी स्वर शुरूती भुवन भड में चाही है, तेरी स्वर लहरी गगर में भरती, पासान खंडों को भेदती, वेगोन मत्स्वर गंगा बनी बहर ही है, चाहता हूं कि उन्ही स्वरों में गाऊं, किन्तु कंठ में वी श्वर कहां पाऊं, कहना तो चाहता हूं, कह नहीं पाता, हार मान मेरे प्रान रो उठते हैं, मेरे चारों और स्वरों का जाल बुन कर, तूने मुझे किस फंदे में बांध लिया है, अगली गीत है, इस तरह तू ओट लिये चिपकर, इस तरह तू ओट लिये चिपकर ना बैठ सकेगा, अब तो मेरे हिर्दय में गोपन बैठ जा, ना कोई बुलाएगा, ना जानेगा किसी को तेरा पता नहीं लगेगा, मैं देश विदेश सरवत भटका, विश्वर में तेरी आँख मिचोनी चल रही है, अब से तू मेरे हिर्दय के कोने में बैठ आड़ा, मुझे छोड़ कर ना जा, अब ओट में रहना नहीं होगा, मेरा हिर्दय कठोड है, तेरे कोमल चर करनों के अयोग मुझे पता है, किन्तु मित्र तेरा असपर्ष जब मेरे हिर्दय पर होगा, तो क्या मेरे प्रान दर्वित होकर कोमल ना होंगे, कदाचित मेरी उतनी साधना नहीं, किन्तु तेरी किर्पा के कन जब जढ़ेंगे, तो क्या एक ही निमिस में मेरी फुलवार ना खिल उठेगी, और चन्बन में ही ब्रिक्चों बर फलना लग जाएंगे, अब और ओट में रहना नहीं हो सकेगा, अगली गीत है, परभू यदि अब जीवन में तुझे ना देख पाऊं, तो यहा बात मन में काटे की तरह चुबती रहेगी, मैं तुझे नहीं पास सक यहा बात मैं भूल ना सकूं, इसकी बेदना शोते में शप्ण में भी बैचैन करती रहे, संसार की हाट में कितने ही दिन बिता दूं, मेरे दोनों हाथ धन्धान से कितनी ही बार पूरी तरह भड़ जाए, उससे मुझे क्या मिलेगा, यहा बात मन में चुबती ही रहेगी, तुझे नहीं देख पाया, तुझे पाया नहीं, आलस से वश में जब रास्ते के किनारे बैटू, और बिश्राम के लिए बिछोना लगाने की बिवस्ता करो, तब भी भूल ना जाओं कि अभी तो पूरा पत पड़ा है, यहा बात मन से न भूले, कि मैं तुझे पाना सका मेरे घर में कितनी ही हसी खुसी हो, कितनी ही बांशूरी वजे, कितनी ही सजधज के घर चमक उठे, किन्तु तु नहीं आएगा, यह बात मन से निकल कभी भूलूँगा नहीं, यह वेदना शोते में सप्न में भी बनी रहे, अगली गीत हैं, विश्व के कनकन में ब्याप्त तुम्हारा विरह निरंतर में देखता हूं, विविद रूपों में वन परबत आकास सागर में वो शुशोवित हैं, यह विरह की रात भर नीसब्द तारों की अपलक द्रिस्टी में, सावन भादों की जलधारा में कापते पत्तों का गीत बनकर व्यक्त हो रहा हैं, आज चाई बेदना में यही उतकट विरह प्रेम वाशना सुखदुख के विविद रूपों में फैला हैं, संपुन जीबन को उदाश बनाता हुआ, मेरे गीत में, मेरे हिर्दय में तुम्हारा पिघल पिघल बह रहा हैं, अगली गीत हैं, शकीरी दिन धल गया, शकीरी दिन ध चाया धरती पर उतर आई, अब अपनी गागर भरने घाट पर चलना, जल धारा के कलकल स्वर ने संध्या काल के आकास में अकुलाहत भर दी हैं, वही स्वर मुझे पुकार रहा है, अपनी गागर भरने घाट पर चलना, इस सूने रास्ते पर आज कोई भी नहीं, हवा चल है प्रेम की नदी तरंगित हैं, मैं लाट कर आऊं या ना आऊं कुछ पता नहीं, किस से मेरी भेट हो जाये कौन जाने, घाट पर परी छोटी सी नाव में बैठा अजनवी वंसी बजा रहा है, अब अपनी गागर भरने घाट पर चलना, अगली गीत हैं, आज सगन बा अदलों से पानी जरजर बह रहा है, आकास को तोड़ती जलधारा निरवाद है, पलभर थमती नहीं, सालवन से गरजन करदा बातल जोकों में पेग भर रहा है, मैदानों में पानी की लहरे आँकी मांकी दौर रही है, आज मेगों की केस रासी बिखरा कर कौन यो नोच रह है, मेरा मन आज फिर जरी में उरने लगा, बादलों की संग जूमने लगा, अंता करण में आज कैसा कोला हल उठा है, द्वार द्वार की सांकल तूट गई है, इस सावन के बादलों ने उनमाद भड़ गया, आज घर के बाहर कौन जाएगा? अगले कीत है, परभू तेरी परतिक्छा में ये आखें जागती रहे, तेरे दर्षन नहीं उए, तब भी मैं तेरी रहधे रहा हा हूं, यह बाट जोना भी मुझे प्यारा है, द्वार के बाहर धूल में बैठा, मेरा बिखारी मन तेरी करोणा मांगता है, तेरी किरपा नहीं मिली, मेरी कामना त्रिप्त नहीं हुई, यह अत्रिप्ती भी मुझे प्यारी लगती है इस जग के राज पतपर कितनी सुखी और काम में जुटे पतिक सामने से गुजर गए कोई मेरा साथी भी नहीं बना, मुझे तुम्हारी ही आकांचा लगी है या आकांछा भी मुझे प्यारी लगती है चारो ओर अम्रित मई व्याकुल श्यामलता धरती अनुराग से कंद्रित है तुझसे भेट नहीं हुई केवल व्यथा ही मेरे हिस्से में आई या व्यथा ही मुझे प्यारी लगती है लिगीत है यदपी मेरे चारों ओर धनजन का जाल बिछा है फिर भी मेरा मन तुझे ही चाहता है या तुझे पता है मेरे अंता करन का निवासी होने से मेरे मन का भेद तू मुझे से भी अधिक जानता है मैं सुख में रहूं दुख में रहूं सब कुछ भूले रहने पर भी मेरा मन तुझे ही चाहता है या तुझे पता है मैं अपना अहंकार नहीं छोड़ सकता उसे अपने माथे पर ला दी सारी दुनिया में भटकता रहा हूं उसे छोड़ता तो सब पाजाता किन्तु इस सब के बीच मैं तुझे ही चाहता हूं या तुझे पता है मेरे पास जो कुछ है सब मुझे से कब मिलेगा सब त्याग कर ही मैं तुझसे मिल पाऊंगा मेरा मन तुझे ही चाहता है यह तुझे पता है अगली गीत है ओ मेरे मैं जानता हूं यह तेरा प्रेम है जो पत्ते पत्ते को शरनाब बनाता चमक रहा है आकास में तिरने वाले अलसाय मेग तनमन को सुधा सिक्त करने वाला पवन यह सबहे मन हडन तेरा ही प्रेम है आज प्रभात की प्रकास धारा मेरी आखों में भड़ गई है यह तेरी ही प्रेम वानी प्राणों में दुल गई है तेरा मुख नीचे जुका, तेरे नैन मेरे नैनों से मिले, मेरे हिर्दय ने तेरे चड़नों का सुक अश्पर्स कर लिया, ओ मेरे मैं जानता हूं या तेरा ही प्रेम संकेत है अगली गीत है, मैं यहां केवल तेरा गीत गाने आया हूं, अपने विश्व सभा में मुझे इतनी भर जगा दे दे, तेरे संसार के अनकिसी भी काम के मैं योग नहीं, मेरे अकिचन प्रान केवल तेरे गीत के सरो में ही बजते हैं, रात की सुनसान बेला में, जब देवाले में तेरी आरती हो, उस समय हे श्वामी, मुझे गाने का आदेश देना, प्रभात में उशा की सुनहरी बीना के तार बज उठेंगे, तम मैं दूर उपेक्छिद ही नारा जाओं, बस इतना मान रख लेना, अगले गीत है, मेरा भै नस्ट कर परभू, मेरा भै नस्ट कर परभू, नस्ट कर, मुझसे मुक मत मोर, तू पास ही था, मैं पहचान ना सका, मैं कहीं और ही आस लगाए रहा, जाने कहां, मेरे हिर्दय में रहने वाले, मेरे हिर्दय की योड हसके तो देख, बोल मुझसे कुछ भी बोल, मेरी दे का प्रेम अस्पश कर, अपना हाथ बढ़ा कर मुझे थाम ले, परभू, मेरे सब ग्यान भ्रामक है, मेरा हार्स रूदन, मेरी खोज सब जूट है, मेरे सामने या, मेरी भूल सुधार, मेरा भै नस्ट कर, गलिगी थै, इन सबने मेरा मन फिर घेर लिया, फिर से इन आखों पर परदा उतर आया, फिर बातों के जाल में फस गया, फिर से चितनाना दिसाओं में भटकने लगा, फिर आग की लप्ते दीरे दीरे बढ़ने लगी, और मैं तेरे चर्णों से फिर अलग होने लगा, दुनिया के कोलाहल में तेरा नीरवश्वर मेरे हिर्दय के अंतिराल में डूब ना जाए, सबके बीच तु मेरे साथरा, मुझे सदा अपने भीतर समाये रख, यह परकाश पुर्ण विशाल तिरुवन, मेरी चित में आखंड बना रहने दे, अगली गीत है, मुझे से मिलने के लिए तू, मुझे से मिलने के लिए जाने किस आनादी काल से तू चला है, तेरे सुर्ज चंदर, तुझे मेरी आखों की ओट नहीं कर सनके, अगनित प्रभात और संध्या की बेला मैंने तेरे पैरों की आहट सुनी है, तेरे दूत मेरे हिर्दय में चुपचाप निमंत्रन दे जाते हैं, हे पथिक ना जाने क्यूं, आज मेरे प्रान पूरी तो हो उठे हैं, एक अवर्णिये आनंद की कप कपी मेरे हिर्दय पात्र को थर्थरा रही है, आज क्या वह अवसर आ गया, आज क्या सारे काम पूरे हो गये, तेरे अस्पर्षे वायू में मिर्दू मधू शुवास बढ़ गया, अगली की थे, हे सजल धना, बरसात की जल धारा लिये, जीवन में अपना आपाड, स्यामल प्रेम देने आ, परवतों के सिखरों का चुम्बन लेने आ, अपनी छाया से कानून भुमी का अच्छादन करता, आकास में उमर कर गंभीर गर्जना करता, पुलकित फूल और कदम ब्रिक्छों का, वन तुझे देखने को व्याकुल है, नदी की कलकल धोनी, किनारे को पार कर रही है, हे हिर्दयकारी, तिशना हरनकारी, आखों को सांती देने, मेरे मन में रहने को आ, अगली गीत है, क्या तु अपने को इस आनन्द परवा, क्या तु अपने को इस आनन्द परवा के साथ, जोड नहीं सकेगा, डूबने उतरने, तोडने का आनन्द परवा, सुन रहो हो मिर्त्यू वीना, किन स्वरो में, चारो दिशाओ में, गगन में निनादित है, तपते तारा और चांद की अगनी ज्वाला से आग जला कर, उस ज्वाला के आनन्द परवा में, गीत की तान पर पागल हो, कौन कहां भाग रहा है, कोई नहीं जानता, कोई पीछे मुढ कर नहीं देखता, कोई बंधन उन्हें बांध नहीं सकता, लूटने में, दोडने में, चलने में, आनन्द हैरे, उसके आनन्द में, पक्च छेप की साथी, चहोरी तुए, नाचती हुई आती है, चली जाती है उनके आगमन के साथ प्रित्वी पर वर्ण गीत गंद का परभा उमर आता है विखरने में लूटने में मरने में आनन्द हैरे गीत है रातरी के स्वपन से छुट्टी मिली निशा शपन भंग हुआ संपंधन तूट गए अब प्रान ओट में नहीं रहे मैं बाहर जगत में आ गया हिर्दय कमल की सारी पंखूरियां पूट पड़ी मेरा द्वार तोड कर जब तूँ श्वैंग सामने आखारा हुआ तब आखों के नीर में बहता हुआ हिर्दय तेरे चर्णों में लुटा दिया नवसे प्रभात के प्रकाश ने मेरी ओर हाथ फैलाया बंदीगरी के तूटे हुए दरवाजे से जैजयकार का उच्चार उमर उठा अगली गीत है सरद रितू में आज मेरे प्रानों के द्वार सरद रितू में आज मेरे प्रानों के द्वार पर कौन अतीथी आया है हे हिर्दै आनंद गानगा नीली आकास की नीरब बोल और सिसिर से ठिठुडे वन की आकूलता आज अपनी वीना के तार तार से धनित होने दे धान के खेतों के स्वर्ण गीत में स्वर से स्वर मिलाकर गा भरी हुई नदीश के सच जल प्रभा में अपनी स्वर को बहा आनंद से अतीथी का मुख निहार ले और द्वार खोल कर उसके साथ बाहर निकल चल दे अगली गीत है यहां जो गीत गाने आया था उसे नहीं गा सका आज केवल वीना के तारों का स्वर साधता रहा गाने की आश्मन में ही रह गई मेरे स्वरों में सम नहीं आया मेरे सब्द ललखडाती रहे केवल प्रानों में गीत गाने की व्याकुलता भड़ी रही फूल खिले नहीं केवल एक हवा बहती रही मैंने उसके दर्शन नहीं किये उसके बोल नहीं सुने केवल उसकी पगध होनी ही बीच बीच में सुनता रहा वह मेरे द्वार के सामने से आता जाता है मेरा सारा दिन उसके सतकार के लिए आसन बिचाने में बीच गया घर में दिया भी न जला सका तो अब उसे कैसे पुकारूं उससे मेरी भेट नहीं हुई किन्तु वह आएगा भेट होगी यह आसा मेरे प्रानों में बसी है अगली गीत है जिसे खोना ही है उसकी कितनी देर और रखवाली करता लगातार चिंता में रात कर यह जागरन मुझसे ना हो सकेगा रात दिन मैं अपना द्वार बंद किये बैठा हूं जो आना चाहता है उस पर संदे करके मैं उसे बार बार भगा देता हूं इसलिए मेरी सुनसान जोपरी में कोई नहीं आ पाता तेरा आनन्द में विश्वाहर ही खेल खेलता है तुमको सायद रास्ता नहीं मिल पा रहा आ आकर वापिस चले जाते हो जिसको समेटना चाहता हूं वावी हाथ से निकर कर धूली में समा जाता है अगली गीत है अहन से मलीन वस्त्रों अहन से मलीन वस्त्रों को छोड़ना ही होगा दिन भड़ के काम से ये धूली दूशर और मैले हो गए इनमें इतनी तपिस भड़ गई की सहन नहीं होती दीन चुकने की साथ मेरा काम भी चुक गया अब उसके आने की बेला आई आसा ब प्रेम का परिधान पहनना है, सांध कुशूम चुनकर माला गूत लूँ, आ, जल्दी आ, अब और समय नहीं है, अगली गीत है, मेरे अंग में रोमांच हो आया है, आखों में उनमाद छागया, मेरे हिर्दय में लाल राखी की डोड किसने बांध दी, आज आकास के तलतल में, जल अस्थल में, फूल फल में तूने मेरे मन का सिंचन कैसे कर दिया, आज तुससे मेरा खेल इतना सुन्दर कैसे बन गया, फिर भी मुझे जिसने बुलाया है, उससे भेट होगी, या उसकी खोज में भटकना पड़ेगा, इसकी कुछ था नहीं लगती, आज मेरा आनंद ना जाने, किस वहाने आखों के जल में जरने को ब्याकुलो उठा, मधूर बन कर मुझे विठल कर दिया है, अगली गीत है, परवु आज मैं तेरे दहने हाथ में, राखी बांदने आया हूं, उसे छिपाना लेना, तेरे हाथ में राखी बांद कर मैं सब के साथ बंद जाऊंगा, कोई इस बंधन से बाहर न रहेगा, आज कुछ अपने पड का भेद ही ना रहे, आज मैं घर में, वो बाहर सम्मे मुझे एकसा देखूं, तेरे विरा दुख में रोता रोता, मैं इतनी देर भटका, अब मैं तुझे बुला कर इससे छनभर को दूर करना चाहता हूं, अगली गीत है, जगत की आनंद यग में, भाग लेने का मुझे निमंदरन मिला है, इससे मेरा मानब जीवन धन्न हो गया है, मेरे नैन अब रूप सुधा का पान करते हैं, और मेरे कान दिबश्वर सुनते हैं, इस यग उश्व में मुझे बांसुरी पर गाने का काम तूने सौपा है, इसलिए मेरे जीवन के सब हशी रुदन गीतों के गुत गये हैं, आखिर क्या हुआ बेला आ गई है, सभा में जाकर मैं तुझे देखूं, तेरी जैद्वनी करूं, यही मेरा है निवेदन, अगली गीत है, तू प्रकास को प्रकास में करता है, तू प्रकास का प्रकास है, मेरी आखों का अंधकार शमाप्त हो गया, समाप्त हो गया, प्रित्वी और आकास आनन्द और हसी से भड़े हैं, जहां तक द्रिष्टी जाती है, मंगल ही मंगल है, तेरा प्रकास बिक्चों के पत्तों पर, नाचकर हिर्दय को उल्लास से भड़ता है, तेरा प्रकास पक्चियों के घोशलों में, गीतों की करियां जोडता है तेरा प्रकाश प्रेम बनकर मेरे अंग को छू रहा है तू अपने निर्मर असपर से मेरा मन हुलसाए हैं अगली गीत है अपने आसन तले धर्ती पर ही मुझे पड़ा रहने दिल तेरी चरन धूली से धूशर हो जाऊं तो होने दे क्या मुझे मान देकर अपनों से दूर रखते हो यो मुझे सदा ही भुला कर ना रखना और सम्मान से मुझे खीच के लेया तेरी चरन धूली में धूसर हो जाऊं तेरे पाश पहुचने वाले यात्रियों में मैं अंतिम ही रहूंगा तेरा प्रशाद पाने के लिए लोग दौरेंगे मुझे प्रशाद नहीं लेना मैं तो बस तुझे देखता खरार होंगा सबसे अंतिमे जो सेस रह जाए वही मुझे दे देना तेरी चरन धूली में धूसर हो जाऊं तो होने देना अगली गीत है रूप सागर में मैं अरूप रूप सागर में मैं अरूप अनमोल मोती पाने के लिए गोता लगाता हूं बस अब मैं अपनी जिर नौका को घाट घाट नहीं ले जाऊंगा लेरों पर खेलने मचलने की बेला अब शमाप्त हो पाए अब अमर्ता के अथा सागर में लीन होना है जो गीत कान में सुनाई नहीं देते वे गीत जहां नित बजते हैं उसी अथा अंधकार मई सभा में मैं अपने प्राणों की बीना ले जाओंगा उसमें चिरंतरन श्वर साधकर अंतिम गीत में क्रदन भर अपनी बीना तब अपने निरब प्रभू के चर्णों में रख दूँगा अगली गीत है आकास में आलो कमल खिला है उसकी पंखुरियां खिल खिल कर सब दिशाओं में विखर गई है उससे ढग गया अंधकार का गहरा पानी पुस्प के मदभाग में श्वर्न का कोस है मैं वहाँ आनंद से बैठा हूं और मुझे गेर कर आलोक सतदल दीरे दीरे बिक्सित हो रहा है आकास में पवन की तरंगे उठी है चारों ओड से गीतों की लहरे उमर रही है प्रान चतुर्दिक दौर रहा निर्त कर रहा थिरक उठा है गगन पूरित आलोक सब को अस्पर प्रान शागर में गोता लगा कर उसे अपने वक्ष में भर रहा हूं मैं गूम गूम के हवा मुझे घेर बह जाती है आचल पशार पितवी भी दसो दिशाओं से प्रान संचित कर अपने हिर्दय में पूर रही जहां जहां भी प्रान धारी जीव रहते हैं सबको उसने आत्रों में अनबांट दिया है मेरा मन भी गीत और गंद से भड़ गया है मैं अतीव आनन से श्वर्ण कोस में बैठा हूं पृत्वी ने मुझे अपने आचल से घेर लिया है और हिर्दय में बिठाये हैं प्रकास मैं तुझे नमश्कार करता हूं मेरा अपराद नस्ट कर मेरे माथे पर पिता का वरद हाथ रख हवा मैं तुझे नमश्कार करता हूं मेरा विसाद नस्ट कर मेरे समस्थ सरीर पर फैला दे पिता का आशिरवाद भू माता मैं तुझे नमश्कार करता हूं मेरे समस्थ मनोडत पुर्ण कर घरगर में भर जाए पिता का आशिरवाद अगली गीत है मेरे इस घर में उसने अपनी गोद मेरे इस घर में उसने अपनी गोद फैला ली है उसके लिए अब शुन्दर आसन बिछा खुशी के गानेगा घर की धूली निकार हिर्दय की मलीनता दो पानी चिरक और फूल सजा दीन रात वह मेरे ही घर रहता है सोहा की बेला में उसका हाश प्रकाश घर बर में फैला जाता है इक्चान उश्वार उसके लिए सुन्दर आशन बिछा प्रभात में हमारी आखे खुलते ही उस आनंद रूप के दर्शन होते हैं उसकी मुश्कान से सारा घर खिल उठता है हमारे घर में वह अकेला ही बैठा है जब हम दैनिक काज पर बाहर जाते हैं तो वह द्वार तक आ हमें आगे बट बिदा देने आता है दिल डलने पर जब हम अपने काम धंदों से निपटकर घर वापस आते हैं तो वह घर में अकेला बैठा होता है मैं जब विछवने पर बेखवर सो जाता हूं तो वह मेरे घर में अकेला जागता रहता है उस समय उसकी छिपी जोती जग में कहीं दिखाई नहीं देती वह जोती उसके आचल की ओट में रात भर परज्वलित रहती हैं कभी निंदरा में कभी अपन में वह आता जाता है और हमारे घर के अंधिकार में हसता रहता है अगली गीत है हे पुजारी हे पुजारी जिस जगा अकेला प्रानों का देवता जाग रहा है उस मंदिर का द्वार खोल आज मुझे उस देवता के दर्शन करने हैं अन दिन मैं केबर बाहर भटक खोज करता रहा मेरी सांध्या आरती का पाठ भी अभी पूरा नहीं हुआ पुजारी मैं अपने जीवन दीप को तुम्हारी जीवन जोती से प्रज्वलित करूंगा आज मैं अत्यांत एकांत में पुजा की थाली सजाओंगा जहां विश्च के सत्सादकों ने पुजा की अनंत दीप माला जलाई है वही मैं भी अपना अकेला दीपक बालूंगा अगली गीत है अडे ओ साधक अडे ओ साधक प्रेमी पागल कौन सी जोती से अपने प्रान प्रदीप को प्रज्वलित करके तू पृत्वी पर आता है किस मा की मुख हसी देखकर तू मुश्कुरात इस दुस्तर संसार की घोड विपता के बीच भी दुखों का आगात सेहकर तेरी प्रान वीना जंकित है कौन जाने तू किसकी खोज में सब शुखों का त्याग करके भटक रहा है वह कौन है जिससे तू प्रेम करता है और जो तुझे इतना ब्यागुल करके रुला रहा है तेरी जीवन का साथी कौन है यही जानने को मैं चिंतित हूँ किन्तु आस्चर तुझे तो इसकी चिंता ही नहीं तू मिर्तियू को भूल कर कौन से प्रान सागर की आनंद में तरंगों में बै रही है अगली गित है मुझे या कहता रहने दे मुझे या कहता रहने दे की तू मेरा जीवन है तू मेरा आत्मिय है तुझमे ही मेरे जीवन का शंपुन आनंद भरा है तू ही मेरा अपना है मुझे अमरित भरा श्वर दे मेरी वानी को आत्यंत मधूर कर दे मेरा तू ही प्रियतम है कहता रहने दे या शंपुन यह संपुन आकास तुझ से भरा है, तुझ में ब्याप्त है, यहां बात मेरे अंतर करन से निकले, ऐसे वर दे, मुझे दुखी जानकर तु मेरे पास आता है, मुझे छोटा मान मुझसे प्रेम करता है, छोटे से मुख से यहां बात कहता रहने दे, तु मेरा जीवन है, आत् अगले गीत है मुझे किस बात पर गर्व है इस भड़े घर में मैं अकेला हूँ मैं तुभारे बिच्छोब में सारी दिन्चरिया अथा अंधिकार में डूब गई है संध्याकाल में मेरी पूजा विफन न हो जाए इसलिए परभू अपने चर्णों में जुकाले अगली गीत है तलास कर रहा हूँ मैं नहीं जानता कि इस नंदन बन में कौन से राग पर मुद होकर यह योवन मद्द जागरा उठा है आज आम मंजरी की सुगंद में नए पल्लबों के मरमर राग में चंद किरन की सूधा में भींगे आकाश में और शुओं के आनंद भरे श्वर में क्या ऐसा कुछ है जिससे गंद बिधुर वायू पुलकित हो उठी है अगली गीत है आज बसंत द्वार पर आई बसंत द्वार पर जाग खरा है अपने उदास मुझे जीवन से दूर नहीं करना इसलिए तू अपने हिर्दय की कलियों को खिलने दे अपने पड़ाय का भेद भूल जा इस संगीत स्वरस्ते गूजते आकास में अपनी सुवास क लहरे उठने दे बाहर की दुनिया में आज अपनी दिशा भूलकर अपनी माधूरी जगा जगा फैला दे आज बनके पत्ते पत्ते से तिव्र वेदना व्यक्त होड ही है ब्याकुल वशुन्धरा चितिजपर किसी की रह में सजल पल के बिचाये बैठी है दच्चिन की वा द्वार जाकर किसे खोज रहे है प्रेमातुर रंजनी भी धर्ती पर किर्ण चर्णों की आहर सुनने जाग रहे है ये कांत किसे बुलाने को तूने गंभीर अहवान किया है अगली गीत है तू वहां जब उचे सिंहाशन पर बैठा था मैं यहां बैठा अपने गीत गाह र गीतों की अस्पुर्ट ध्वनी पहुंचती और तू नीचे उतर कर मेरे निर्जन घर के द्वार की सीधियों पर खड़ा हो गया तेरे दरबार में अनगिनत गुनी गायक है किन्तु मुझ गुनहीन के गीतों ने तेरे प्रेम को जगाया है विश्र के गीतों में मेरे करु कि एक अले ने तूझे अस्पर्स किया है तू वर्माला हाथ में लेकर नीचे उतराया और मेरे निर्जन घर के द्वार की सीधियों पर खड़ा हो गया अगले गीत है, हे नाथ तू मेरी इतनी बिंती स्वैकार कर, एक बार स्विकार कर, मेरे हिर्दय में बस जा, अब लोट के नाजा, जो दिन तेरे बियोग में गया, वो दूली में मिल गया, अब तेरे ही प्रकास में जीवन कलिका को खिलाने के लिए, मैं दिना दिन जाग रह हूं, किस उनबाद में, किस खोज में, मैं इधर उधर की राहों पर भटकता रहा, कौन जाने, अब मेरे हिर्दय पर कान रख और अपनी ही आवाज सुन, मेरे पास जो पाप धनिया छलबल सेस दिखाई दे, उसके कारण मुझे मतला उटा दे, उससे आग से भश्म कर दे, अगली गीत है, जब जीवन सुस्क हो जाए, तब तू करणा की धार बन कर आना, जब जीवन का शारा मादूर्ज अंतराधन हो जाए, तब तू गीतों का अम्रित रस बन कर उतरना, जब संसारी काम का कोता हल दैत्या कार होकर गरजन करने लगे, और मुझे चारों ओर से घ विवेक को अंधा बना दे, तब हे पावण, हे चिरजागरित परचंड आलोक की तरह उतरना। अगली गीत हैं, अपने वाचाल कभी को, अपने वाचाल कभी को अब मौन कर दे, अब उसकी हिर्दय वन्षी, फ्रैंग अपने हाथों में लेकर गंभीर श्वरों में बजा, इस वन्षी में मधरात्री के घने श्वरों की ताने छेर, उस तान से चारों नचत्रों को मुग्द कर दे, जीवन मरन में तूने मेरा जो विस्तार किया है, वह सब अपने गीतों म समेट कर तेरे चर्णों में रख देता हूं, इस तरह अंगिन दिनों की वाक रासी एक छन में बह जाएगी, और मैं आगात तिमिर में अकेला बैठ कर वन्षी की तान शुनूंगा, अगली गीत है, संसार शो रहा है, आकास में अंधेरा भड़ा है, इस समय मेरी वीना के त पर किसने जंकार की, मेरी आखों की निंद उचट गई, विचोनर छोड कर मैं उठ बैठा, आखे फरफडा कर एक टक देखता रहा, इन्तु कोई दिखाई नहीं दिया, गुंजन करते करते गला भड़ गया, पता नहीं इन ब्याकुल सरों में कौन सी ब्यापक रागनी नि तेरा कंठार बना है, और यह भी पता नहीं किसके कंठ में यह अश्रु माला पहनाओं, गलीगी थे, वह पास आकर बैठ गया, वह पास आकर बैठ गया, तब भी मैं जागी नहीं, हत भागनी, तुझे ऐसी निंद कैसे आ गई, जब वह आया था, प्रशान्त रात की बेला थी, उसके हाथों में भी ना थी, मेरे स्वप्ड में वह गंभीर स्वरभड के चला गया, जागकर मैंने देखा, दच्छिन दिसा का पबन चारों और अंधिकार में अपना गंद प्रशार करता हुआ चल रहा था, मेरी सवराते जाने क्यूं इसी तरह निकल गई, जाने क् स्वाशों का असपर्श तो हुआ, लेकिन दर्शन नहीं हुए, हत भाग, उसका कंटहार मेरे कक्ष को असपर्श नहीं कर सका, अगली गीत है, वह आ रहा है, वह आ रहा है, आ रहा है, उसकी चरंध्वनी तुमने नहीं सुनी, युग-युग, पल-पल परती दीन, परती वह आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, अपने आप पागलों की तरह मैंने कितने ही गीत गाएं हैं, उन सब गीतों के सर से उसके आगमन की धुनी निकलती है, वह आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, कितने युगों से बशंत के दिन वह बन मार्ग से आता है, सावन के अंधेरे में मेगों के रत पर बैठ कर वह आता है जब दुख पर दुख आता है वह उसी के चरण है जो हिर्दय में कसकते हैं सुख में भी उसी के चरणों का अस्पर्श मनी पुलकित करता है वह आरहा है आरहा है आरहा है अगली गीत है, हार गया मान लिया, मैं हार गया, जब जब मैं तुझे धकेलता आगे बढ़ा, तब तक सन धकेलता गया, मेरे मन गगन में बैठा तुझ पर कोई परदा डाले, यह बात मुझे सहन नहीं, उसे मैंने बार-बार समझा है, बीता हुआ जीवन चाया की तरह, मेर पीछा कर रहा है और बंसी के मयावी सरों से मुझे वेर्थ ही पुकार रहा है उसका संग मुझसे छूट गया मेरा हाथ तेरे हाथों में है इस जीवन में मेरा जो कुछ है शब तेरे ही द्वार ले आया हूँ दीन का माला अब बिखर चुका रात की बैठक सुरू हुई तार पुरानी स्वरों को बजाना चाहेगा मगर उसके आने का समय हो गया अब सीतार पर नए तार लगा आकास के बिशाल तिमिर के आने के लिए अपना द्वार खुलारक साथ लोकों की नीश संबत्ता उसके साथ कक्ष में आने दे अब तक जो गीत तूने गाये थे उनकी आज परिशमाप्ती हुई वे बाद तेरे बाद है यहाँ बात ही भूले जा अपने सितार पर नए तार जोर की थे सोचता हूं यह कब हुआ तेरे गीत गाता गाता मैं कब बाहर आया कब आया पर यह बात आज की आज की नहीं मैं तुझे पाना चाहता रहा हूं कबसे यह भी भूल गया पर यह बात आज की नहीं जैसा कोई जर्णा बाहर को जरे किंतु किसके लिए यह पता ना लगे इसी तरह मेरी जीबन धारा बाहर बहती आई पर यह बात आज की नहीं आज की नहीं मैंने तुझे कितने ही नामों से पुकारा कितने ही चित्रों में तेरी छवी उतारे किस हर्स में भडा मैं बिना ठिकाने के चलता रहा पता ना चला पर यह बात आज की नहीं आज की नहीं जैसे फूल उशा किरन के लिए रात भर जाग इसी तरह तुझसे मिलने की आशा मेरे हिर्दय का आश्रा रही यह बात आज की नहीं अगली कीत है मैं तेरा प्रेम बहन कर सकूँ यह सकती मुझ में नहीं इसलिए तुने किरपा करके मेरे अपने बीच इस संसार में इतने व्यावधान बना रखे हैं तेरे दिये धन जन दुख की अनेक खाईया हमारे बीच खुदी है फटे फटे काले बादलों के पीछे जैसे कभी-कभी सुर्ज की किरने दीख जाती है उसी तरह ओट में से कभी-कभी तेरा प्रेम मिल जाता है अपना असीम प्रेम भार देने की जिन्हें तुने सक्ती दे रखी है उनके बीच का बैवधान तु पहले ही हर लेता है उनके घरों में तु धन्यधान के भंडार नहीं भरता उन्हे निर्धन निर्भिमान कर देता है और नी से अकिंचन बना देता है वे जगत के मान अपमान लज्जा भै आदी से सुन हो जाते हैं अकेला तु ही उनके लिए साड़ा विश्र बन जाता है हमेशा तु उनके सामने रहता है वे अपने जीवन की परिपूर्निता तुझ में ही देखते हैं यह दया जिसे मिली है वर निर्लो भी सबको हटा कर तेरे लिए अस्थान बनाता है अगली गीत है हे सुन्दर आज प्रभात में तु अरुन वर्न का पाड़ी जात लेकर आया था नगर के लोग सोय हुए थे पत्पत्थिक हीन थे तु अकेला ही अपने स्वन रत पर चड़कर चला गया तुने करुण नेतरों से मेरी खिरकी में से अंदर मात्र कुछ छन के लिए जाक कर देखा हे सुन्दर आज प्राता काल तु आया था अपन गंद से मेरे शप्न ओत प्रोत हो गये थे मेरे घर का अंधकार आपार आनंद से थरथरा उठा था धूली में लिप्टी हुई बीना किसी अनाहत आघात से बज उठी थी कितनी देर मैं बीचार करते रहा उठू आलस छोड बाहर जाऊं लेकिन जब उठकर बाहर आया तू तो आखों से ओजल हो चुका था तेरे दर्शन नहीं हो सके पर हे सुन्दर आज प्राता काल तू आया था रविदना टाइगोर की किर्ती गीतान जली का कुछ अंस आप इस वीडियो में सुने हैं बचे हुए अंस को आप दूसरे वीडियो में सुनेंगे वीडियो पसंद आये तो लाइक, सेट और सब्सक्राइब करें